मैंने तो कॉम्बो पैक मंगवा लिया है और 2cc करके फॉरएवर में एक एएस लेवल भी क्वालिफाई कर लिया है। और आज मैं इस वीडियो में आपको 2cc के प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगी और ये सारे प्रोडक्ट्स मैं खुद यूज़ करना चाहती हूँ। इसके बाद ही मैं आपसे प्रोडक्ट रिव्यू शेयर कर पाऊँगी। और फॉरएवर के प्रोडक्ट्स अगर आपको भी मंगाने हों तो आप ये दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा आप अपना आईडी बनाकर भी प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। इसके लिए यू कैन कॉन्टैक्ट मी, आई विल हेल्प यू आउट। और फॉरएवर से रिलेटेड मेरे अपकमिंग वीडियोस आपसे बिल्कुल मिस ना हो तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड लाइक एंड शेयर तो बनता ही है। तो चलिए देखते हैं क्या है ये 2cc के प्रोडक्ट्स और ये क्यों इतना हमारी हेल्थ और स्किन केयर के लिए ज़रूरी है।